أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عزیزان ایمان، آج اگست 1968 کی 4 تاریخ ہے اور ہم درس قرآن کریم کے اس نئے سلسلے میں سورہ بقرہ کی 20ویں آیت تک سابقہ درس میں پہنچ گئے تھے. آج 21ویں آیت ہمارے سامنے ہے. مختصراً دہرا دوں کہ قرآن کریم کی ابتدا الحمدللہ رب العالمین سے ہوتی ہے اور اس کی ساری تعلیم اسی نظریہ ربوبیت کے گرد گھومتی ہے. پورے قرآن کا اگر آپ یہ چاہیں کہ عمود کیا ہے، بنیادی نقطہ کیا ہے، وہ محور کیا ہے، تو اسے ایک لفظ میں کہا جا سکتا ہے ربوبیت عالمین. اور اسی لیے آپ دیکھیں گے پورے قرآن میں جس تکرار و اصرار سے رب کا تصور دہرایا گیا ہے، کوئی دوسرا تصور ایسا نہیں دیا گیا. باقی تصورات اس کے گرد گھومتے ہیں. عمود یا محور جسے کہتے ہیں ربوبیت کا تصور ہے. ربوبیت کے معنی ہوتے ہیں کسی شے میں جو کچھ بن جانے کے امکانات ہیں اسے آہستہ آہستہ نشو و نما دے کر وہ کچھ بنا دینا. آم کی گٹھلی کی ربوبیت یہ ہے کہ اسے آہستہ آہستہ نشو و نما دے کر اس آم کے پیڑ تک لے جایا جائے جس میں پھر ویسے آم لگ جائیں. مرغی کے چوزے کی ربوبیت یہ ہے کہ اس کی پرورش کر کے اسے ایسی مرغی بنا دیا جائے جو پھر اس قسم کے چوزے پیدا کرنے کے قابل ہو جائے. انسان کی ربوبیت جہاں تک اس کی طبعی زندگی کا تعلق ہے، وہ بھی اسی حیوانی سطح تک ہے. آپ نے یہ دیکھا ہوگا کہ میں نے ابھی بتایا آم کی گٹھلی کی ربوبیت یہ ہے کہ سارا سائیکلک آرڈر یہ پورا کیا جائے تاکہ اس جیسا آم پھر پیدا ہو جائے. یہ ایک دوری حرکت ہے. مرغی کے چوزے کی ربوبیت یہ ہے کہ وہ اسی قسم کی مرغی بن کے اسی قسم کا انڈا دے، اسی قسم کا چوزا پیدا ہو جائے، جیسا پھر سائیکلک آرڈر ہے. دائرے میں یہ چیز گرتی ہے. اس ربوبیت کا ایک منتہا ہے، اس سے آگے وہ نہیں جا سکتی. وہاں اگر ربوبیت ناقصہ ہے تو وہاں جا کے وہ رک جائے گی، پھٹک جائے گی، منجمد ہو جائے گی. اور اگر اس کے اندر یہ جاری ہے سلسلہ تو پھر اس میں وہ دوری حرکت پیدا ہو جائے گی. اسی قسم کی چیز ری پروڈکشن جسے آپ کہتے ہیں، یہ چیز جو ہے حیوانی سطح تک اسی طرح سے یہ ربوبیت ہوتی ہے. اس سے آگے آپ اس کو لے جا نہیں سکتے. جیسا میں نے کہا ہے کہ یا وہیں پھٹک جائے گی یا وہاں پھر لوٹ کے اس دائرے کے اندر آ جائے گی. انسانی جسم کی ربوبیت جو ہے اس کا تو یہی طریقہ ہے. ہر حیوانی بچے کی طرح اس کی نشو و نما آپ کیے جائیں، یہ بڑھتا چلا جائے گا، اس گروتھ یا اس بڑھنے کا ایک آخری مقام آ جائے گا. اس کے بعد یہ گروتھ باقی نہیں رہے گی، باقی پھر اس کی مینٹیننس رہ جائے گی. جیسا وہ ہے ویسا کسی طرح سے اس کو رکھا جائے. اور یہ اس کے بعد منتہا اس کا کیا ہوگا، اسی قسم کے پھر یہ بچے پیدا کرے جیسا یہ بچہ پہلے خود تھا. وہی سائیکلک آرڈر، وہی دوری حرکت. لیکن انسان کی زندگی تو صرف حیوانی سطح کی زندگی نہیں ہے، یہ تو اس کی زندگی کا ایک حصہ ہے. پاؤں کا حصہ چاہیے اسے، اس کا اوپر کا حصہ تو وہ ہے جسے آپ انسانی زندگی کہتے ہیں.
इंसानी जिंदगी की भी रुबूबियत नहायत जरूरी है, बल्कि यूं कहिए कि तभी जिंदगी की रुबूबियत एक जरिया है उसकी इंसानी जिंदगी की रुबूबियत का मकसूद उसकी इंसानी जिंदगी की रुबूबियत है। लेकिन कुरान तो एक जामिया तालीम देता है, वो इसकी तभी जिंदगी की रुबूबियत को नजरअंदाज नहीं करता, इसलिए कि अगर जरिया ही बाकी न रहे तो मंजिल तक आप कैसे पहुंच जाएंगे। कोई सामान्य सफर आपके पास ना हो तो आप पिशावर कैसे चले जाएंगे। सामान्य सफर, जराए सफर, वसायल व असबाब नशोनुमा नहायत जरूरी है। जिस्म का हेल्दी होना, तवाना होना, जितना कुछ ये बन सकता है, ये पूरे का पूरा इसका नशोनुमा पाना नहायत जरूरी है इंसान की इंसानियत की रुबूबियत के लिए। लेकिन ये मकसूद भी जात नहीं है, ये इंसानियत की रुबूबियत के लिए वसीला, सबब या जरिया है। और जहां तक इंसानियत की रुबूबियत का ताल्लुक है, इसकी कोई हद और इंतहा है नहीं। तभी रुबूबियत में एक मकाम, जैसा मैंने अभी अर्ज किया है, आता है कि जिसको आप आगे उसकी डेस्टिनेशन मंजिल कहेंगे, जहां जाके जा वो रुक जाएगा, यहां फिर लौट आएगा, दौरी हरकत शुरू हो जाएगी। इंसानियत की नश्व नुमा लिमिटलेस है, इसकी कोई हद नहीं है। और इस जिंदगी की सतह पर, लेवल पर, तो इसकी नश्वनुमा की जो कहिए जैसे इब्तदा होती है, ये बढ़ने के काबिल होता है। ये जो इंसान की नश्वनुमा है, तभी जिंदगी की और इसकी इंसानी जिंदगी की, ये है इसकी रबूबियत। लेकिन कुरान सिर्फ रबूबियत तक नहीं रहता, वो रब्बल आलमीन है, रबूबियत आलमीनी चाहता है, एक फर्द की अपनी रबूबियत नहीं, उसकी अपनी पार्टी की रबूबियत नहीं, अपनी कौम की रबूबियत नहीं, पूरी आलमगीर इंसानियत की रबूबियत। अब हमारे सामने कुरान का मुंतहा आ गया। रबूबियत आलमीनी के माने ये हैं, पूरी नौ इंसानी की रबूबियत, ऐसी रबूबियत कि हर फर्द इंसानिया तभी जिस्म के एतबार से वो कुछ हो जाए कि जितना इंसान एक इंसानी जिस्म में नशो नुमा होता है, और उसके बाद उसकी इंसानियत की नशो नुमा शुरू हो जाए। और ये वो नशो नुमा है कि जो किसी मकाम पर रुक नहीं सकती। जो कुरान ने कहा था ना, वला तमूतुन्ना इल्ला व अंतुम मुस्लिमून, याद रखो मरते दम तक तुमने इसी अंदाज से मुस्लिम की जिंदगी बसर करना है। ये नहीं है कि कोई एक मकाम आ जाता है जहां पहुंचने के बाद ये कह दिया कि हाँ साहब आप तो बस ठीक हो गया, जहां हमने पहुंचना था पहुंच गया। ये या तो तभी जिंदगी है और या फिर रहबानियत की जिंदगी है, जिसमें वो समझ लेती हैं, पता है आपको पहुंचा हुआ एक लफ्ज होता है, वो जो पहुंचा हुआ होता है बस उसके बाद तो फिर वो पहुंच गया, यहां पहुंचे हुए का सवाल ही नहीं है। ये तो जिंदगी जीवे रहा है, और इस सतह के ऊपर पहुंचना जो है ये तसव्वुर गलत है पहुंचने का। आगे बढ़ना है, बढ़ते चले जाना है, मुसलसल हरकत है, तहम सैयो अमल है, फुतवातर जिद्द जोहद है, और किसी का नाम जिंदगी है। किसी मकाम पे जाकर खड़े हो जाना मौत है, उसके बाद ये जिंदगी इस्लाम की नहीं रहती। उसने कहा था मरने के आखिरी सांस तक मुस्लिम रहना है, और मुस्लिम जमूद में खड़े होकर मुस्लिम नहीं रहा जा सकता। ये है बुनियादी तालीम कुरान की, और सारा कुरान जो है इसी महवर के गिर्द घूमता है। नजरिए तबार से बताता है, दलायल लाता है, शवाहिद लाता है, प्रैक्टिकल प्रोग्राम देता है इसी के लिए कि ये रबूबियत आलमीनी कैसे हो सकती है। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन से बात शुरू की, और उसके बाद पहली 20 आयात में, उसके बाद सूरह बकरा शुरू की,
तो पहली 20 आयात में जैसा हमने देखा था, मोटी तकसीम के एतबार से दो ग्रोह हमारे सामने आए। एक वो कि जो सिर्फ अपनी मशहूर माँ की फिक्र करते हैं, जो सिर्फ अपनी रबूबियत की फिक्र करते हैं, और जो सिर्फ अपनी रबूबियत की फिक्र करते हैं उसमें एक ग्रोह तो उन लोगों का हो जाएगा जो सिर्फ तभी मशहूर माँ चाहते हैं, मटीरियलिस्टिक कॉन्सेप्ट ऑफ लाइफ, जिंदगी यही तभी जिंदगी है, किसी की नशो नुमा मकसूद है, वो तभी जिंदगी की नशो नुमा के लगे हुए होते हैं। ये फिर भी कोई ऐसी चीज होती है जो एक ठोस है, हैवानी सतह से ही एक ठोस चीज तो है। दूसरी तरफ एक और ग्रोह होता है जो अक्सर प्रेम में मुबतला होता है, और वो कहता है कि ये तभी नशो नुमा, जिस्म की नशो नुमा, इस दुनिया के अंदर की जिंदगी ये कोई शय नहीं है, असल शय रूहानियत की जिंदगी है, और वो शय है कि हर एक शख्स की रूहानियत उसके अपनी जहनीत के मुताबिक उसके तस्वर में ढली हुई होती है, खारिज में उसका वजूद ही कुछ नहीं होता, एक फरेब है, जितना जी चाहे खुद खा लीजिए, जितना जी चाहे दूसरों को देते चले जाइए, वो सबसे गई गुजरी हुई जिंदगी होती। लेकिन एक जिंदगी है जिसे वो मोमिन की जिंदगी कहता है, आते ना फिर दुनिया हसन आता हूं वकील आखरत हसना, वो आयत जो आखिरी दर्श के आखिर में मैं आपके सामने ले गया है। जिस्म की तभी जिंदगी भी वो के जो पूरी रबूबियत याफ्ता हो, और इंसान की इंसानियत की जिंदगी जिसने इससे आगे चलना है वो भी पूरी नश्व नुमा याफ्ता हो। ये हुआ इस्लाम, ये हुआ इसका प्रोग्राम, और इसके ताबे हम आगे चलते हैं। दो ग्रोह हमारे सामने आ गए, एक वो के जो सिर्फ अपनी जात की नशोनुमा करता है और उसमें मैंने बता दिया, एक वो जो सिर्फ ठोस सभी जिंदगी की नशोनुमा चाहता है और आगे नहीं बढ़ता, दूसरे वो जो महज ख्वाबों की दुनिया के अंदर रहता है और अपने आप को फरेब दे लेता है कि मेरी रूहानियत की नशोनुमा हो रही है। वो कुरान की रूह से मरफूल कलम है, सारे कुरान में एक जगह उसने उनका जिक्र किया कि ये वो लोग हैं कि जिन्होंने रहबानियत अख्तियार कर ली, हमने नहीं कहा था, खुद वजह किया और उसके बाद फिर उसे निभा भी ना सके। किसका खत्म, सारा टकराव आप देखेंगे कुरान के अंदर इन दो ग्रोहों का आता है, जो सिर्फ अपनी नशोनुमा चाहते हैं और वो सिर्फ मटीरियल, अपनी से उसकी मुराद है हैवानी सतह की नशोनुमा। इसमें फैमिली आ जाती है, बच्चे आ जाते हैं, हैवान है ना यहां तक तो पहुंचा हुआ, अपने अपने बच्चों की नशोनुमा, नशोनुमा तभी सिर्फ। ये एक ग्रोह हो गया, ये है कुफर का ग्रोह। कुफर के मुतल्लिक उसने कहा ये है, अल्लज़ीना यतमत्तऊना वयाकुलूना कमा ताकुलुल अनआम, अगर मैं गलती नहीं करता तो, वो लोग के जो मादी मफादात से फायदा हासिल करते हैं, खाते पीते हैं, मर जाते हैं हैवानों की तरह, महज तबई जिंदगी। अब यही टकराव है जो बाकी सारे कुरान में आता है, यही है कुफर और इस्लाम, यही है हक और बातिल, इन्हीं दोनों का टकराव है। वो जो जिंदगी जो मैंने कही है कि जो इन चीजों को काबिले नफरत समझकर गारों में चले जाते हैं या वैसे ही अपने अंदर के गार के अंदर गुम हो जाते हैं, उनको तो वो मरफूल कलम समझता है, इस काबिल ही नहीं समझता कि सामने लाए। इसीलिए कुरान ने अपने आप को मजहब का हरीफ नहीं कहा, मजहब की दुनिया को वो गुफ्तगू का काबिल ही नहीं समझता। वो कहता है युद्ध है अब दीनों कुल्ले ही, दुनिया के जो निजाम है जिंदगी के इनके साथ इसका तकाबल होगा, इससे इसका मुवाजना करो और ये इन तमाम निजाम है हयात के ऊपर गालिब आकर रहेगा। वो निजाम जिंदगी नहीं है जिसको आप रूहानियत का फरेब कहते हैं, निजाम जिंदगी तो वो है ना कि जो जिंदा रहना चाहता है और जिंदगी के अंदर चलता है। अब ये दो ग्रोह आ गए हमारे सामने, आपने देखा इस पस मंजर में कि हम कहां तक पहुंचे थे, 20वीं आयत तक, और इसके बाद इस नजरी तमहीद के बाद अब वो इस चीज को अमलन सामने लाता है कि ये दो ग्रोह हैं वो क्या करते हैं और उनकी रविश जिंदगी क्या होती है। या अय्युहन नास, ये देखिए, खुदाए रब्बुल आलमीन
मुखातिब करते हैं अन्नास को। यहां मोमिन और काफिर की तफरीक भी अभी नहीं हुई, पूरी इंसानियत मुखातिब। या अय्युह अन्नास सोबुदू रब्बकुमुल्लज़ी खलक़कुम, है नौ इंसान। ये जो इबादत का लफ्ज है अब उसके माने आपके सामने आ चुके हुए हैं। वाज़ह रहे कि चूंकि अब ये दर्श नए सिरे से मुसलसल चल रहा है और मैं देख रहा हूँ सामईन भी बहरहाल मुसलसल ही आप सामने आ रहे हैं, इसलिए जो चीज़ें पहले कही जा चुकी हैं मैं उनकी तफसील में नहीं जाया करूँगा, क्योंकि इस तरह से तो हम आगे कदम बढ़ा ही नहीं सकेंगे। उसकी तरफ इशारा करता हुआ आगे बढ़ जाया करूँगा। इबादत के माने आपके सामने आ चुके हुए हैं। कवानीन ने खुदाबंदी के ताबे अपने आप को रखी, अपनी तमाम सलाहियतों को उस चैनल के अंदर ढाल लेना कि जो उसने अपने कवानीन की रूह से हमारे लिए वजह किया। ऐ नौ इंसानी, अपने आप को तुम इस कालिब के अंदर ढाल लो, इन कवानीन के ताबे जिंदगी बसर करो। ये ज़ाबता हयात है, इस ज़ाबता हयात की कामयाबी के लिए अपनी सलाहियतों को सर्व करो। किसका ज़ाबता हयात दिया हुआ है ये, किसके कवानीन के ताबे? वो कहता है रब्बकुम, और फरमाया आपने, वही बात रब की आ गई। कौन सा रब है? देखिए अब कमाल, खलक़कुम पहली चीज तख्लीक की है, पैदाइश की है। आप देखिए कि इस पैदाइश के साथ ही उसने कहा यह है कि जो खालिक है उसकी जिम्मेदारी ये है कि वो रब हो, और इसीलिए उसने अपने आप को अहसनुल खालिकीन कहा है। दी ओनली खालिक नहीं है वो, खालिकीन और भी वो एक्सेप्ट करता है, तस्लीम करता है। ये और बात है कि खुद जो है वो उसकी तख्लीक हुस्न के कामल मेयार के ऊपर पूरी उतरती है, अहसन है वो, औरों में कहीं ना कहीं कुछ कमी रह जाएगी, लेकिन खालिकीन तो वो हैं। और जो खालिक है उसके लिए वो कहता है कि वो रब होना जरूरी है। उस पैदा करने वाले की जिम्मेदारी ये जो हो जाती है जबिली तौर पर हैवानात के अंदर हमारे सामने आती है, इंसानों के अंदर भी किसी हद तक आती है, लेकिन इंसान तो अजीब किस्म का हैवान वाकया हुआ है, जिसे कुरान ने कहा है ना कि ये हैवानों से भी किया गुजरा है। वो जो चीजें जबिली तौर पर करते हैं ये तंबख्त उतना भी तो नहीं करता। हैवानों में तो कोई मिसाल ऐसी नहीं मिलेगी कि उसने पैदा किया हो बच्चे को नशो नमा ना करे। उसकी कैफियत ये है कि ये पैदा करता है, नशो नमा नहीं करता। बल हुम अदल, और जो कुरान इन इंसानों को हैवानों से बदतर समझता है, जो अपने आप को अहसन खालिकीन कह रहा है, अगर वो रब ना बने वो क्या ठहरा? खलक़कुम वल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम। आप गौर कीजिए कि इसके साथ ये कहना कि तुमसे पहले जो गुजर चुके हैं उसे भी उसने पैदा किया था, अब हमें क्या इससे जरूरत? हमारे साथ तो हमारी बात कीजिए। लेकिन ये जो चीज कुरान कह गया है ये बड़ी अजीम चीज, ये जो मौजूदा नस्ल हमारी है ये तो तसलसल में आ रही है। पहले ग्रुप इंसानों का जो हुआ था उससे मुसलसल चली आ रही है, दरमियान में अगर इस नस्ल इंसानी में गैप आ जाता तो कहाँ होते हम? बहुत सी स्पीशीज ऐसी गुजरी हैं हैवानी जिंदगी के अंदर के दरमियान में उनके यहाँ इंकिता हो गया, इंटरप्शन हुआ तो दोबारा नहीं फिर वो वजूद में आए। ये तसलसल जो है तखलीक का ये है जिसकी वजह से एक स्पीशी जो है ये कायम रहती है, और बजाय खेश तसलसल जो है उसका ये भी तो उसकी रबूबियत की बहुत बड़ी निशानी है। अगर वो कहीं तखलीक के बाद रबूबियत छोड़ दे तो वो खत्म हो जाए, आगे चल नहीं सकता सिलसिला। हमारा वजूद इस पे शाहिद है कि वो मुसलसल इंसानियत की रबूबियत करता हुआ चला आ रहा है। यहां से बात एक याद आ गई और बड़ी अहम है वो बात।
बड़ी दिलचस्पी है। ये आपने ये जो लोग तसव्वुफ वाले हैं रूहानियत की दुनिया के अंदर, उनके यहां एक लफ्ज सुना होगा मस्त अलस्त, फिर यौम रोजे अलस्त, फिर उसके बाद एक लफ्ज सुना हुआ कालू बला। शायरी से अगर मस्त है तो उसको उसमें तो आपको मालूम होगा। ऐसी ऐसी मजामीन आफरीनी होती है इसके ऊपर, शराब अलस्त में कहीं मस्त चले आ रहे हैं, कहीं वो कालू बला के अंदर अजीब व गरीब किस्म के लताइफ तुम्हारे सामने आते हैं। असल ये है कि ये जितनी चीजें खावावर हैं वो अली अजीम के अल्फाज में तसव्वुफ बराए शेर गुफ्तम खूबत, शायरी के लिए तसव्वुफ बड़ी अजीब थी। मस्त अलग रोजे अलग, क्या कहा जाता है कि सारी रूहें खुदा ने पैदा कर दी और उनको फिर बैठा के कहा कहो अलस्तो बे रब्बुकुम, अरबी जुबान में इसके माने होते हैं क्या मैं तुम्हारा रब नहीं हूं। ये जो फिकरा है ना, ये लैसा से अलस्तो, ये है वो अलस्त। उसने पूछा कि क्या मैं तुम्हारा रब नहीं हूं आलू बला, उन्होंने कहा हाँ जी तुम हमारे रब हो। बस ये कहते हैं कि साहब ये था वो ऐदो पैमान जो वहां हो गया, साडा के नकार शांति पड़े कालू बला जो हो गया। काश कहीं मेरी तरह आप भी मंगल ग्रह में रहे होते तो फिर लुत्फ लेते इस कालू बला। तो ये चीज इकरार वहां हो, फिर क्या हुआ जी? तो जी वो हर बच्चा जो इंसानी पैदा हुआ हुआ होता है वो पहले इकरार करके आया हुआ होता है। आगे चला, एक ईंट टेढ़ी रखी है ता सुरैया मीरवद दीवार का चलती है टेढ़ी, हर बच्चा फितरत पे पैदा होता है, क्या माने जी? खुदा का इकरार लिए हुए पैदा होता है। जी ये सारी दुनिया हमारे यहाँ उसको गालियां देती देती है कि जी ये फितरत बदलती है, यानी फितरत ऐसी चीज है तो बदल जाती है, संभवत फितरत तो कहते ही उसे जो बदलती नहीं है। आग की फितरत है कि वो हरारत देती है, पानी की फितरत है ना शेर की तरफ जाती है, जो ही वो फितरत उसकी बदली वो आग ही नहीं रहती, फितरत तो बदल ही नहीं सकती। तो ये फितरत बदलती है इसकी, क्योंकि इसने इकरार किया था। वो कहता है कि साहब हमें तो कुछ पता ही नहीं, हमने इकरार किया था। कहता ठीक है तुम्हें ना पता हो, किया तो था, यौम अलस्त मानते हो नहीं, तुमने कालू बला कहा था। अच्छा जी ये सारा सिलसिला इस अलस्त और कालू बला पे चलता है। कुरान की एक आयत उस पस मंजर को फिर सामने ले आई है जो मैंने अभी दोहराया कि हमारा इस वक्त का मौजूदा मौजूद नौ इंसानी का इस बात की शहादत देता है कि जिसने पैदा किया है नस्ल इंसानी को वो इसकी रबूबियत और इसकी हिफाजत करता हुआ चला आ रहा है, इसीलिए हम आज इंसान यहां दुनिया में मौजूद हैं। अगर ये उसकी रबूबियत इस अंदाज से न रहती हम बाकी ना रहते। सुनिए 7:172 وَإِذْ أَخَذَ رَبُّكَ مِنْ بَنِي آدَمَ مِنْ ظُهُورِهِمْ ذُرِّيَّتَهُمْ, جب خدا نے انسانوں کی نوع یا سپیشی ان کی پشت سے پیدا کرنی شروع کی, یہ ایک محاورہ ہے عربی زبان کا, آپ بھی تو سلبی رشتہ کہتے ہیں نا, اس کے معنی پشت کا ہوتا ہے, یہ نسلی طور کے اوپر جو بات آگے چلتی ہے اسے پشت سے تعبیر کیا جاتا ہے, جب نو انسانی کو اس نے بنی آدم انسانوں کے بیٹوں کو نو انسانی کو ان کی پشتوں سے آگے چلایا, من ظہورہم ذریتہم, خود بتا رہا ہے اس کی انسانوں کی نسل کو ان کے اس طرح سے چلایا پشت سے آگے بڑھایا, وَأَشْهَدَهُمْ عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ, غور طلب ہے عزیز آنے مان, اور ان کے آج کے وجود کو ان کے اوپر ہم نے دلیل ٹھہرایا اس بات کی, الستو بربکم, کہو ہم نے تمہیں پیدا کیا تھا تو ہم نے ربوبیت کی ہے یا نہیں, عزیزان من و اشہدہم علا انس سے ہوں, اسے کہا تمہارا وجود اس کی شہادت ہے زندہ, تم انکار کیسے کر سکتے ہو اس سے, وہ سپیشیز درمیان میں ختم ہو گئی ہیں, ان سے تو آج ہم پوچھیں گے بھی نہیں, پوچھیں کس سے, وہ تو ہیں ہی نہیں,
जो जहां खत्म हुई थी उनसे पूछेंगे तो वो कहेंगे कि वहां तक तो ठीक था, आगे तुम रब नहीं रहे थे, तो कहेगा आगे मैंने तुम्हें पैदा भी नहीं किया था। ये जिन्हें आज वो पैदा कर रहा है उनसे पूछ रहा है, और पूछ रहा है अपने हसीन अंदाज में। क्या अंदाज है ये बात कहने का? ये नहीं है कि तुमसे पूछते तुमसे इकरार ले रहा है, वो कहता है कि तुम इनकार करते हो करते जाओ, तुम्हारा तो वजूद इसकी शहादत देता है कि नौ इंसानी की इस तरह से मुसलसल नौ इंसानी का वजूद इसकी शहादत दे रहा है। अलस्तो रब्बुकुम, कहा है तुम्हारा, तुम ना कहो जुबान हाल से, तुम्हारी मौजूदगी कह रही है। कालू बलाओ, जी हाँ, आइए हमने इसलिए बात कही है तुमसे कि यही मेहवर है सारा, पैदा करने वाला रुबूबियत का जिम्मेदार, हमने पैदा किया हम रुबूबियत के जिम्मेदार, तुम्हारा वजूद इसकी शहादत देता है कि हम खालिक भी हैं हम रब भी हैं, और ये बात है। कालू बला शहीद ना, तुम्हारा वजूद ये कह रहा है कि हम शहादत देते। कहा शहीद ना अंतकूलू यौमल कयामत इन्ना कुन्ना अनफाजा गातिलीन, ये हम इसलिए तुमको बार बार बता रहे हैं और कह रहे हैं कि जब वो अजीम इनकलाब आए तुम्हारी गलत रवश के खिलाफ और तुमसे ये कहा जाए कि तुमने रबूबियत आलमीनी का क्यों इंतजाम नहीं किया था, तो तुम ये ना कह सको कि हमें पता नहीं चला था कि तेरा प्रोग्राम रबूबियत चाहता है या तबाही चाहता है। हमें मालूम नहीं हो सका था कि तेरा प्रोग्राम तमीज चाहता है या तकरीब चाहता है, हिलाकत चाहता है या तमीज चाहता है। ये इसलिए अंदाज है पुराने नौ इंसानी की मौजूदगी इस बात की शहादत देती है कि वो रब है। अब आपकी बात समझ में आई कि जब खलाकुकुम वल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम, क्या माने हैं इस चीज के, कितनी गहरी चीज है ये जो साथ कह दिया है। कहे के लिए सो बधु, उसके निजाम के ताबे अपने आप को रखो, क्यों रखो, लअल्लकुम तत्तकून। कुरान में आपने ये देखा होगा कि किताब और हिकमत हमने नाजिल की, कुरान ये कहता है। वो लाल बुजकड़ों को तो छोड़िए, किताब के माने कुरान, हिकमत के माने क्या, हिकमत किताब कहते हैं लॉ को, कानून को, और हिकमत कहते हैं डिवाइन ऑफिट। क्यों है ये ऐसा? क्यों के माने ये होते हैं कि ये कानून जो है अगर उसके ऊपर अमल करोगे तो वो ये नतीजा पैदा करेगा, ऐसा करो ताकि ऐसा हो जाए, आग जलाओ चूल्हे पे देगची रखो ताकि पानी गर्म हो जाए। ये जो है ना आग जलाओ देगची रखो, इसे किताब कहते हैं, हुक्म है, ताकि पानी गर्म हो जाए, ये उसकी हिकमत है। कुरान का एजाज है कि उसने जहां कानून दिया है, जहां हुक्म दिया है, साथ उसके बता दिया है ताकि ये हो। क्यों बता दिया है? अगर ये ना बता दिया जाए तो फिर तो हम अपने ही दिल में फैसला कर लें ना कि हो रहा है। उसने जो कहा है कि हमारे कवानीन के ताबे जिंदगी बसर करो ताकि तुम्हारी दुनिया की जिंदगी खुशगवार हो जाए, ये सारा चीज। अगर ये ताके ना देता तो हम जो उस पे अमल जिस तरह से जी चाहे करते, कोई मियार था यह टेस्ट करने का कि उसके मुताबिक अमल हो रहा है या नहीं? अम्मी ने कहा हो बेटी आग जलाओ देगची उसके ऊपर रख दो, हाँ अम्मी मैंने कर लिया, रख दिया देगची। वो आई 5 मिनट के बाद, उसने आके ढकना उठा के देखा तो पानी ठंडा, और तेन में किया कुड़ी आग जाल के देगची ऊपर रख, अम्मी मैं तो जाल के आई अभी। यानी अम्मी ने चूल्हा नहीं देखा है, इस बात से उसने देख लिया कि इसने नहीं जलाई, या जलाई थी तो बुझ गई है, उसने देखा कि पानी नहीं गर्म हुआ, तो कहती है मैंने जलाई है। वो यकीन से कहती है जलाई है, फिर जान दिया था। क्यों? वो जो लअल्लकुम था ना, उसने बता दिया कि नहीं जलाई। लअल्लकुम इसलिए दिया है कि फरेब नफ्स में ना रहो, अपने जहन में ये मुतमैन हो जाओ। इत्मीनान का तो लफ्ज ही नहीं बोलना चाहिए, फरेब ही का लफ्ज है। फरेब ना दे लो अपने आप को कि हो रही है तामील, उसके कवानीन की तामील के लिए परखने का जरिया ये है कि जो उसने लअल्लकुम कहा है ताकि ये हो जाए, ये देखो कि वो हो रहा है या नहीं। हो रहा है तो उसके मुताबिक अमल हो रहा, ये नहीं नतीजा निकल रहा तो उसके मुताबिक अमल नहीं हो रहा। खा तुम्हारी रसूमात, तुम्हारी फॉर्म, तुम्हारी ये जो कुछ मजाहर करते हो उसके मुताबिक ही क्यों ना हो। गुड्डी गुडे का भी विवाह होता,
तो सारा ही कुछ कर देनी आई कुड़ी जो कुछ विआह देख के आदि लाला कुंभ नहीं होता, शादी नहीं ना होती। फिर हमने गौर फरमाया कि किताब के साथ किस्मत देने की क्या जरूरत, ऐसा करो लाला कुंभ तत्कून ताकि तुम जिंदगी की खतरनाक घाटियों से बच के चलो। आपने देखा वो जो रुबूबियत की शहादत दिलवाई थी अलस्तु बिरब्बे कुंभ की, अगर ये तत्कून ना होता इंसानियत में खतरनाक घाटियों से न बचाया जाता तो आज ये नौ बाकी न होती। कहा अब जो तुम बाकी हो तो इसके लिए ये करो जो हम कहते हैं। बहुत अच्छा जी, हम आपकी इबादत कर लिया करेंगे, पहले भी तो हम कर ही रहे हैं। क्या कर रहे हो? प्रस्तुत कर रहे हैं। यही अगर कुरान छोड़ देता तो हो जाता ना इत्मीनान हर एक को अपने अपने हाँ के प्रस्तुत कर रहे हैं। इसी सांस में कहा अल्लाह जी, पहले क्या था? रब्बकुम, अल्लाह जी खलकुकुम था जिसने तुम्हें पैदा किया। उसके बाद है, याद रखिए आयत खत्म नहीं होती, फुल स्टॉप नहीं है इसके बाद। और हाँ आधा क्या कहने ना उसे लाम किया है, ये वो है, ये आगे चलता है। नल्ला जी बल्कि उसको पढ़ते हैं ताकि वहां बात ना खत्म हो जाए। जाला लकुमुल अर्दा फिराशम वस्समाअ बिनाअम वअंजला मिनस्समाए मान फअखरज बिही मिनस्समरात रिज़्कल लकुम। खालिक की रुबूबियत ये थी, तुम्हें पैदा किया, बल्कि अच्छी माएं तो बच्चे के पैदा होने से पहले ही उसका सामान तैयार कर ले। अपनी रुबूबियत तुम्हारी पैदाइश से पहले सारा सामान हमने मुहैया कर दिया। ये जमीन दोनों ही काम दे रही, रिहायश के लिए निहायत उमदा फर्ज, परवरिश के लिए खजाने जिसके अंदर दबे हुए हैं तुम्हारी खजाने। ये जमीन आसमान सख्त महसूस, वक्त ज्यादा ले लेगी बात, इसकी तशरीह वहां करूंगा कल के जहां ये लफ्ज आएगा। यहां इतना ही कह दूं, किसी साइंटिस्ट से पूछ लीजिएगा कि हम जो यहां इस सतह अर्थ पर जिंदा हैं वो सिर्फ इस एटमोसफियर की वजह से हैं जो करीबन 10 मील का हमारे ऊपर सिर के है, वरना इससे ऊपर से जो अजरामे फलकी हैं उनसे हर सेकंड में लाखों करोड़ों की तादाद में इतने इतने बड़े पहाड़ गिनते रहते हैं। अगर एक आंख नीचे आ गिरे सारी सफाई अर्थ का कितनी उम्र निकाल दे। ये जो है आपके यहाँ की प्रोटेक्शन ऊपर, उसके ऊपर एक है गर्दिश की तेजी, वो गर्दिश में वो इतने इतने बड़े टीलों को तीस के राख का ढेर बना देती है। आपको पता है ये तेज गर्दिश से राख का ढेर कैसे बनता? ये आप आए हुए हैं आजकल वो शेक करने वाली मशीनें, मिल्क शेक, उसके अंदर सॉलिड चीजें डाल दीजिए, बटन दबाइए, कुछ नहीं उसके अंदर मशीनरी, ना सिल ना बट्टा ना पीसने की चक्की ना उसके तोड़, कुछ नहीं, एक इतनी सी लोहे की डंडी, वो इतनी तेज गर्दिश करती है। ये नमक, ये मिर्चें, ये मसाले, ये सारी नमक जैसा पत्थर पीस के रख कर देती है 2 सेकंड। ये हरकत की तेजी आपको क्या पता है ये तवानाई इसके अंदर कितनी होती है। ये आपके यहाँ की गर्दिश जो है ये उसको इस तरह से रख कर देती है उन चीजों को, और ये जो फिर आपके यहाँ रोशनी पहुंचती है, बराह रास्त तो रोशनी कोई होता ही नहीं होती, पहुंच नहीं सकती, खला में रोशनी नहीं पहुंच सकती। ये वो राख के जर्रे हैं जो मुतनव्वर होकर उससे मुस्तनीर होकर उस रोशनी से सूरज की चमकते हुए आप तक पहुंचते हैं। वही चीज जिसने तबाह कर देना था आपकी अर्ज को, आपके लिए रोशनी बनती, आपकी आंखों के लिए नूर बनी हुई है। वस्तमाद बना कि जो बजाहर तुम्हें ऊपर नजर आता है, दर हकीकत तुम्हारी जिंदगी की बुनियाद इसके ऊपर। क्या बात है कुरान की। और फिर उसी आसमान से इंतजाम ये है, पानी नश्व नुमा के लिए नहायत जरूरी था, उसी आसमान से मुकद्दर कसीब किया हुआ पानी घर घर पहुंचता है। जो फालतू है उसे पहाड़ों की चोटियों के रिजर्वायर में हम मुंजमद कर देते हैं कि गर्मी के दिनों में जब ये बारिश ना हो तो वो सूरज की हरारत से पिघल कर तुम्हारे घरों के आगे पहुंचता चला जाए। ये वाटर सप्लाई का सिस्टम अखरा जब ही में सिर्फ तुम्हारी प्यास बुझाने के लिए नहीं, जमीन से तुम्हारे लिए खुराक पैदा करने के लिए ये सारे सामान किए। जमीन जरफेज
उसके अंदर ये सलाहियत, पानी उसके साथ, हरारत उसके साथ, रोशनी उसके साथ। मैं पूछता हूं कि कोई बच्चा पैदाइश के साथ, अपने पैदाइश के वक्त अपने साथ इनमें से कोई चीज लेके आता है? साथ लेके आना तो इससे अलग रहा, इससे पहले जहां उसकी परवरिश हो रही होती है वहां इनमें से कोई शादी मौजूद नहीं होती। एक हरारत तो होती है, वो भी माँ के सुनती होती है, सूरज की नहीं होती, वो क्या लेके आएगा साथ? माँ ने तो उसके लिए पैदा होने से पेशतर कुछ छोटे छोटे पटोले जाई बनाए थे। इस कायनात के अजीम बाप ने उसके लिए ये सामान मुहैया करके रख दिया। रब या अन्नास सोबद। अब आपने सोचा है कि अन्नास क्यों कहा गया? काफिर के बच्चे के लिए भी सामान यही है, मोमिन के बच्चे के लिए भी यही सामान, इसलिए अन्नास खिताब किया गया है। देख लिया ये सारा सामान, और उसके बाद कहा है, बड़े गौर से सुनने की बात आती जाने में, ये निजाम है हमारा, फला तजअलू लिल्लाह अंदादम। अंतम तालम याद रखो, लफ्ज इसके लिए, लफ्ज के माने ये हो जाएंगे कि खुदा के साथ और निद ना तुम बनाओ। लफ्ज निद है जिसकी जमा अंदाज है, माने तो इसके बराबर का होते हैं, किसी के बराबर कोई और का। लेकिन ये तो जुबान अरबी है, इतनी किसी किसी की चीज नहीं। इस किस्म का बराबर का कि वो एक तरफ को खेचे या दूसरी तरफ को उसे खेचे, ये ना करो। बात क्या हुई? ये कहा ये सारा सामान नशो नमा इसलिए दिया कि रब्बुल आलमीनी हो जाए। जिस बच्चे को हमने पैदा किया है उस बच्चे का सामान परवरिश और सामान नशो नमा है हमने जो दिया है। ये है हमारी रबूबियत, ये है हम रब। और अगर तुमने कोई इस किस्म का निजाम, कोई इस किस्म का जरिया पैदा कर दिया कि हम तो खींच रहे हैं उस बच्चे को इस परवरिश की तरफ, और तुम इस रिज़्क को खींच के किसी और तरफ को ले जाओ, खुदा के शरीक बना दिया तुमने। क्या आसान था हमारे लिए जो हमने दीन को बना दिया, बुतों की पूजा ना करो तो क्या हो जाएगा तुम्हारे? उसकी पूजा करने से उसका क्या बन जाएगा? तो बुतों की पूजा करने से उसका क्या देगा? वो अंदाज कहता है कोई ऐसी चीज ना करो कि जिधर हम खींच के ले जा रहे हैं इस सामान्य रबूबियत को, उसके बरक्स किसी दूसरी तरफ खींच के ले जाओ। ये है शिर्क बरादराने अजीज। वो जो एक चमकता हुआ हीरा है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस कि जिस बस्ती में रात को कोई एक शख्स भूखा सो गया, उस बस्ती से खुदा अपनी हिफाजत की जिम्मेदारी खींच लेता। देखा लाल्लाकुम तत्तकून के माने क्या होगा? ताकि तुम महफूज रहो, हिफाजत की जिम्मेदारी में खींच जाए। इस बस्ती वालों ने किया क्या था? उसको रब नहीं रहने दिया, वो रिज्क जो इसके पास जाना चाहिए था उसको कोई और ले गया है। ये जितना कुछ समेट लेते हैं बिरादरान अजीज लोग, ये कौन सा वो रिज्क है जिसको समेट लेते हैं? यही है ना जो किसी के हिस्से में आना था। अगर फालतू इतना पड़ा हुआ हो तो उस समेट से चले जाइए, उसके तो बात ही नहीं है। लेकिन अगर सूरत ये हो, 10 साल पहले जो रिपोर्ट थी हूती, उसकी रूह से 50% आबादी दुनिया की रात को भूखी सोती थी, अब जो रिपोर्ट उनकी आई है तो 75% है उसके अंदर। ये इनके हिस्से का रिज्क कौन खींच रहा है अपनी तरफ? अंदादम मिन दूनिल्लाह। वांतुम तालमून, ये नहीं है कि तुम कहीं गफलत में, बेखबरी में ये कुछ करते हो। जानते हो ये थी कि जितना मुझे जरूरत थी अपनी नशोनुमा के लिए वो मिल गया है, ये जो मैं ले रहा हूं ये किसी दूसरे की नशोनुमा के लिए था, उसके रब ने दिया। मैंने कहा है कि इसे कुरान करीम ने शिर्क करार दिया। रिज़्क के सरचश्मे को जाती मिल्कियत समझ लेना कुरान की रूह से शिर्क है, कुफ्र और शिर्क दोनों है। यहां मैंने सिर्फ ये कहा है कि शिर्क है 41:9-10, 41:9-10। सुनिए क्या कहता है कुरान, कुल अन्नकुम तकफुरून बिल्लज़ी, कहो
तुम हो वो लोग, क्या अंदाज है बात करने का, तुम हो वो, कौन हो तुम, कुफर करते हो खुदा का, कौन है ये जो कुफर करते हैं खुदा, वो खुदा अल्लज़ी खलकल अर्दा फी यौमैन, जिसने पहले इस जमीन को दो पीरियड में ऐसे पैदा किया कि पहला पीरियड ऐसा था जिसके अंदर इस पे कोई जी हयात रह नहीं सकता था, हरारत इतनी बड़ी तेज थी इसकी, फिर उसके बाद इसको कूल डाउन किया, फिर दूसरा पीरियड ये शुरू हुआ जिसमें तुम इसमें बसने के काबिल हो गए। पहली चीज तो उसने ये की, तुम इस खुदा से इनकार करते हो, व तजअलून लहू अंदादन, यानी उसके निद बनते हो, ज़ालिका रब्बुल आलमीन, तो वो तो रब्बुल आलमीन है, तुम ये क्या करते हो, खेत खेत के अपनी तरफ जो लिए चले जा रहे हो, कुफर है, शिर्क है। खलकल अर्ज़ व जाला फीहा रवासिया मिन फौकहा व बारका फीहा, पहाड़ खड़े किए इतने इतने बड़े, कभी आऊंगा इस पे तो मैं अर्ज करूंगा कि ये पहाड़ जो है ये हमारी नशोनुमा में क्या कुछ करते हैं, जमीन के अंदर बारका फीहा, बड़ा अजीब लफ्ज़ है ये, जो बरसात में इस किस्म का सब्जा पैदा होता है ना, घना स्याही माइल, इसे बरकत कहते हैं, समाने बरकत इसके अंदर हमने दे दिया। वकद्दरा फीहा अक्वाताहा फी अरबाते अय्याम, चार फसलों में इसकी गजा जो है, मौसमों की तब्दीलियां हमने पैदा की ताकि इसके अंदर से गजा पैदा होती चली जाए। क्या तुम इस खुदा का इनकार करते हो, इसके साथ शरीक मुकर्रर करते हो, जिस रब्बुल आलमीनियत के लिए उसने पैदा किया है तुम दूसरी तरफ इसको खींचते हो। सुनिए अजीजा ने मन, बात कैसे साफ की उसने, हमने ये सारा सिलसिला पैदा किया काहे के लिए, हवा अलिसाइलीन, ताकि हर जरूरतमंद के लिए यक्षा खुला रहे, किसी जरूरतमंद के लिए इस चश्मे का रुक जाना बिरादरान अजीज कुफर है, शिर्क है। मिल्कियत का फन कुरान इसके लिए दलील बड़ी उम्दा है, वो दलील वो है जो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक और उसी किस्म की साविंदा हदीस में हमें सामने मिलती है। दो चार लफ्ज हैं, अल्लाह की जमीन अल्लाह के बंदों के लिए, ये कुरान ही की एक आयत दूसरे अल्फाज में कही गई, कौम समूद का जिक्र आ रहा है, हजरत सालेह उनकी तरफ मबूस हुए थे, वो जमाना वो था जब अभी इंसानों का दारोमदार मवाशी पालने पे होता था, चरागाहें खुली हुई, पानी के चश्मे, उनमें ये मवाशी चले फिरे, वहां उन लोगों ने जो उनके यहाँ के साहिब कुव्वत इक्तदार थे उन्होंने इस जमीन पर लकीरें खींच कर ये कह दिया कि ये हमारी चरागाह, ये हमारे चश्मे हैं, और जिनमें कुव्वत नहीं थी अब उनके जानवर कहाँ जाके चरे, कहाँ से पानी पिए। इस मकसद के लिए खुदा कहता है एक रसूल भेजा, रसूल इंकलाबी इंसान होता है बहुत बड़ा, वो ये करने के लिए आता है कि जिन दरिंदों के दांतों के अंदर ये इंसान आके फंस जाता है शिकार, उन दांतों से उसको छुड़ाए आकर उन्होंने आके जो इनसे पैगाम दिया है, पैगाम क्या दिया कि देखिए मवाशी खुदा की मखलूक, ये जमीन खुदा की पैदा कर दें, पैदा करदा इनकी परवरिश और नशोनुमा के लिए, इसलिए इनके लिए खुला रखो। उन्होंने कहा जी ठीक है हम खुला रखते हैं। उन्होंने कहा कि नहीं सर इसके लिए, जी हाँ मैं कह ये रहा था कि उन्होंने आके ये पैगाम दिया खुदा की जमीन खुदा से जाने, ये इनके लिए खुली रहने दो, अपनी अपनी जरूरत के मुताबिक हर जानवर इसमें से चार लेगा, ये बांध के नहीं कहीं ले जाते, ये बांध के नहीं ले जाते। तो हमने दूसरी जगह बड़ी अजीब चीज कही है कि तुमने कभी देखा है किसी बाल के वहां से चार के आए, खा के आए और उसके बाद जो थोड़ा सा घास अपनी पीठ पे भी लाद के ले आए, तुमको करना लो। अजीब बात है कही कि तुमने आज तक कर ये रखा है कि ये मवाशी मेरे, ये मेरी घोड़े, ये मेरी बकरियां, ये मेरी, ये तेरी और ये मेरी जमीन। अब ये जो मेरी बकरियां हैं या मेरी भेड़ें हैं वही इसमें चरेंगी,
उसने कहा कि यही है बुनियादी गलती, ये सारी मखलूक खुदा की है, ये सारा सामान रिज्क उनके लिए उसने पैदा किया है, उसकी मखलूक उसका सामान रिज्क, तो इनसे तुम मेरी और तेरी कौन कर करने वाले कौन। उन्होंने कहा ठीक है जी हम ऐसा करेंगे। उन्होंने कहा कि ऐसे एतबार की बात नहीं है, इसके लिए कोई निशानी होनी चाहिए, तुम ऐसा जरूर करोगे। लीजिए ये एक ऊंची है, ये ना मेरी है ना तेरी है, ये किसी की मिल्कियत नहीं, हम सब ये चलेगी। अगर किसी ने इसको इसलिए रोक दिया कि ये मेरी जमीन में आके चढ़ गई, इसके ये माने हो गए कि तुम इस मुआहदे के ऊपर कान नहीं रहे। और अगर इसकी सूरत ये हुई कि जहां चारा हुआ इसको जरूरत हुई वहां से इसने चार लिया, फिर समझ लिया जाएगा कि ये तुम अपने मुआहदे से कायम हो। कहा ये ऊंचनी निशानी है इस बात की कि तुम अपने मुआहदे पे कायम रहते। आज 11:64 सुनिए अजीजान मन, उस इंकलाबी इंसान का ऐलान हाजी नाकतुल्ला। देखा ये मेरी और तेरी के इम्तियाज मिटाने के लिए कहा क्या है, न मेरी न तेरी, जिसने पैदा किया ये उसका बच्चा, खुदा ने पैदा किया ये उसकी ऊँटनी है। याद रखिए असूलन जहां खुदा किसी चीज को अपनी कहता है ना, नहीं वो अपनी उसकी नहीं तो और किसका है यहाँ सब कुछ, जहां वो किसी चीज के मुतालिक अपनी नस्बत कहता है उसके माने होता है कि किसी फर्द की जाति मिल्कियत नहीं हो सकती। ये काबे को उसने बैतुल्ला या बैती कहा है ना, मेरा घर, यही मेरा घर किया है, वो वहां कहीं बसते हैं उसे, यहां जाओ चौथाई तको तो ऐसे अलग अलग, ये बैती क्या है, किसी की मिल्कियत नहीं हो सकती। और मुराद इस मकान से नहीं था, इस पूरे निजाम से मकसद, इस पूरे निजाम में फिर बाद में से बात भी आ जाएगा, इस पूरे निजाम में से मक्के से मुतल्लिक नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये इरशाद कि मक्के का कोई मकान किसी को किराया नहीं दिया जाता, मिल्कियत का तसव्वुर उड़ा दिया। क्या बात थी इनकलाबी नाकतुल्ला। अगला लफ्ज लकुम आयत, ये निशानी है इस बात की कि तुम अपने उस अहद पे कायम रहते हो या नहीं। देखिए ये लोग कितने प्रैक्टिकल बात कर रहे थे, दीदी की बात है, झगड़ा हो ही ना साहब कल। आयतन निशानी, अब हमारे यहां साहब चली थी निशानी, ये ऊंटनी जो थी जी वो एक चट्टान थी, उससे हजरत सालिया ने हसा मारा था और उसमें से ये हद के चट्टान ऊंटनी निकला। निशानियों की जहरी नहीं चल रही है ये है। बात मैंने समझाई आप, बात मैं ये कह रहा था आज ही नाकतुल्ला जरूर है, छोड़ दो मत बंद खड़े करो इसके रास्ते में, काहे के लिए ताकुल ताकि ये खाए पिए। आगे सुनिए फी अर्ज़िल्लाह, नाकतुल्ला खाए पिए फी अर्ज़िल्लाह, खुदा की जमीन खुदा के निवासी, तुम्हें चाचे लग दी होंगी। ये है तौहीद बरादरान अजीज। आपको पता है कि फिरौन के खिलाफ इतने बड़े साहब जरबे कलीम क्यों भेजने पड़े थे, एक पैगंबर नहीं दो दो पैगंबर। जुर्म उसका क्या था, फिरौनियत तो बहरहाल आज इस बात के लिए जरबुल मसल है, बात देखने की ये है कि था क्या जुर्म। कुरान कहता है उसका जुर्म ये था तो वो कहता था वहां के रहने वालों को, इंसानों को कहता था अलैसा ली मुल्क मिस्र, क्या ये मुल्क मिस्र जो है मेरी मिल्कियत नहीं है। वहाजहिल अनहार तजरी मिन तहती, और ये नहरें जो इसमें बह रही हैं क्या मेरी मिल्कियत नहीं है। कहा वो ये कहता था, यानी वो कहता ये था कि अना रब्बुकुमुल आला, मैं ही तुम्हारा रब। एक फिरौन से ही क्या महसूस है, हर साहब इकतदार अपने आप को, आपने सुना होगा अब तो खैर वो ड्रामों में बात सुनने को आती है, अन्नदाता
आप तो मालूम है कि ये सब राजा को, बादशाह को, हर एक को अन्नदाता, ये अन्नदाता क्या है? अरे रब्बो को मुला ला, कहा इनसे मीसा से, नहीं कहा उसका पानी नहर के बंधों के अंदर नहीं रहा, बंध के अंदर, साहलों के अंदर नहीं रहा, साहल तोड़ के हजूर फरान होश हो गया, शराब बन गया है फिरान, जाओ रोको जाके उसको। वो कहता है अना रब्बो को मुला ला, वो कहता है मुल्क मिसर मेरा है, वो कहता है ये दरिया मेरे हैं, उनसे जाके कहो तुम्हारे नहीं है, जिस खालिक ने पैदा किया है उसके हैं, जिनके लिए पैदा किया है ये उनके हैं। सुन रहे हैं बिरादरान अजी, ये था पहला रेफरेंस 43/51 48/51। दूसरा अनरबुकुम आला 79/24 पूरा नमन में का 27/27 अमन खलक السماوات والارض وانزل لكم من السماء ماء فانبتنا به حدائق ذات بهجة ما كان لكم ان تنبتوا شجرا। बोलो जवाब दो, किसने पैदा किया है इस जमीन को और इस आसमान को? कौन है जो इसमें से बारिश बरसाता है? कौन है जिसने ये सलाहियतें रख दी इनके अंदर के तुम्हारे लिए ये रिज़्क पैदा करता है? मा काना लकुम अंतुम बेटे, तुम्हारी बजात ये नहीं थी कि तुम इसके अंदर से ये चीजें पैदा कर देते अगर हमने इसके अंदर ये सलाहियत रख। कौन है? क्या बात, बोलो कहो, हिम्मत है तो कहो ये बात तो हमने पैदा किया है, तुमने तो नहीं पैदा की। और आगे है अल्लाह, कहो तो फिर खुदा के साथ और इलाह बनाया जा सकते हैं? जी अल्लाह के इनको किसी और की मिल्कियत में दे के क्यों तो खुदा बनाते हो, उसके साथ इलाह बनाते हो? इलाह साहब इकतदार जिसकी मिल्कियत में ये रिज़्क़ के चश्मे चले जाते हैं, उससे बड़ा साहब इकतदार कौन और होता है? राजी मजबूरियत का ये है बिरादरान अजीज, वरना कोई इंसान भी ये नहीं चाहता कि किसी दूसरे इंसान के सामने झुके। वो तो शेर तुम्हारे इशारों पर नाचता इसलिए है कि उसे भूखा रखते हो तुम, वो भरे हुए शेर को नचाते तो बताओ। रिज़्क़ के सरचश्मे को हाथ में रखा जाता है, भूखा मारा जाता है, जो दिन है फिर खाओ। अल्लाह बल हम कौम याद भूम, ऐसा समझने वाले ये वो कौम है अदल पे काम नहीं रहती, तो गुलामी अख्तियार कर लेती। मैं इस तफसील में जाऊंगा बरादरान अजीज, तो फिर तो मालूम नहीं कि कितने डर किसी के लिए चाहिए, लेकिन बात बुनियादी इतनी है कि इसको मैं तचना भी नहीं छोड़ना चाहता। कुरान में आपने देखा होगा जगह जगह यह है लिल्ला है माफिस समावात व माफिल अर्ज, लहू माफिस समावात व माफिल अर्ज, दो रेफरेंसेस लिखनी है तो लिख लीजिए, 2/284, 2/255, जमीन को उसने कहा ही अर्दुल्ला है 11/64, लिल्ला है माफिस समावात व लहू माफिस समावात व माफिल अर्ज। अरबी जुबान जानने वाले जानते हैं तो जो नाम होता है उसमें ये मिल्कियत के लिए होता है, और कभी ये होता है कि मिल्कियत न हो सिर्फ उससे फायदा हासिल करना जो है उसके लिए भी आता है। जब ये कहा है कि अर्ज समावात में जो कुछ है अल्लाह अल्लाह के लिए है, तो इसके तो माने ये हो नहीं सकते कि इसलिए है कि अल्लाह इससे फायदा उठाए, क्योंकि अल्लाह इससे फायदा उठाए क्या? ये नाम इंतफाई हो ही नहीं सकता, तो इससे वो फायदा उठाए, ये आइटम भी इसका वो मालिक है, अर्ज समा में जो कुछ है उसका मालिक खुदा, दूसरा हो नहीं सकता। दूसरे में कौन सी है कि अल्लाह की खलक लकुम नासिल अर्द जमीया, 2/29, खलक लकुम, फिर वो नाम आया, वो खुदा जिसने पैदा किया लकुम तुम्हारे लिए जो कुछ जमीन में है। अब यहाँ ये जो नाम है ना, ये फायदे का है, तुम्हारे फायदे के लिए पैदा किया, वरना अगर ये कहा जाए कि यहाँ भी मिल्कियत का है तो फिर तो कुरान में ऐसा तजाद वाक़ होगा कि वो खुद शिर्क सिखाता है। एक जगह कहता है कि नाफिस समावात वल अर्ज जो है वो खुदा की मिल्कियत है, और दूसरी जगह कहता है कि नहीं ये जमीन जो है वो तुम्हारी मिल्कियत है। अब पहले ही दिन बांगो सोता होने लगता है ना, फिर पिंडी के जाके देखो एक बने होते कि हमें जाट लड़ते हैं दोनों आपस,
तो कहना मेरी मिल्कियत है, वो कहना मेरी मिल्कियत है, सारे झगड़े ही है हैं। तो अगर यही सूरत कही थी, माशाल्लाह कुरान में खुदा पैदा कर दे तो ये सारी चीज जो हमारी है, खुद ही दूसरी जगह कह दे कि ये तुम्हारी है, मीना सजत को दायरा सवाल ही पैदा नहीं होता। ये दूसरा जो है लकुम तुम्हारे फायदे के लिए है, दूसरी जगह इसको वाजा कर दिए तो कुरान है जालना लकुम सी है ना आयशा, ये तुम्हारे लिए मईशत हमने पैदा की है, समान जिंदगी पैदा किया है। मईशत कहते ही समान जिंदगी को है, इससे बड़ा ऐश और कौन सा होता है, ये लफ्ज यहीं से निकला है। जालना लकुम सी है माए, दूसरी जगह कहा रिजकन लिल इबाद, रिजक है ये बंदों के लिए, फाइव बता अलावन पांच बता। तो कुरान तो ये बताता है बरादरान अजीज कि तसव्वुर ही नहीं है मिल्कियत का, रीजन हो ही नहीं सकती चीज मिल्कियत की। आपके आम कानून के मुताबिक भी मिल्कियत इस सूरत में ही होगी ना, तो या आपने कहीं से खरीदा हो, या जो आम आपका कानून बता देता है कि चलो विरासत में लिया हो, ठीक है जी। पूछते ये हैं कि जिसने पहली दफा इस जमीन के ऊपर लकीर खींच के इसको अपनी मिलक करार दिया था, उन्हें केड़े प्योजन नहीं दिए, और उसने खरीदा कहाँ से था इसको, और जब ओरिजिनल जो मालिक हो उसका जो मिल्कियत का हक नाजायज साबित हो जाए तो आगे सारी जितनी भी ट्रांजेक्शन होती है सारी नाजायज होती है। ये इंसानियत के अंदर सारी ट्रांजेक्शन जो मिल्कियत की याद कर रहे हैं, ये सारी की सारी मालन याद है, हो ही नहीं सकती, ये फिरानियत है। कुरानियत की बात बाज अंदाज में बाज लोग किस जिंदगी से कहते हैं, नाम नहीं लूंगा, एक जरी किस्म के बहुत बड़े इस किस्म के कुरानी इंकलाबी हैं, अभी जिंदा हैं। एक जगह रियासत के अंदर थे, मुसलमानों की रियासत थी अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत बड़ा एक जश्न का जलसा था, खुद जो वहां के वाली थे वो नवाब थे वो भी वहां बैठे थे, मौलवी साहब खड़े हुए, इस पता तो आपके यहाँ की तलावत तो कुरान करीम से होती है। उन्होंने ये पढ़ा कि लिल्लाह मा फिस समावात व मा फिल अर्ध जमीन, यही पता तलावत की। ये बैठे हुए थे ऑडियंस में, आप देखिएगा इंकलाबी सिर्फ किसी रियासत के अंदर नहीं से ये खाते, बहुत बड़े आलम खड़े हो गए और कहने लगे झूठ बोलते हो तुम। वाली प्रिजाइड कर रहा था नवाब, क्या कुरान हकीक कर, कहने लगे तुम झूठ की शहादत दे रहे हो, कहा गिरफ्तार कर, कहने लगे बयान सुनने के बाद झूठ कहूंगा तो फिर गिरफ्तारी है, बता दिया क्या कहते, कहने लगे मैं पिछला पूरा हफ्ता तुम्हारे माल के रिकॉर्ड में रेवेन्यू के रिकॉर्ड में गया हुआ, मैंने सारी रियासत के कागजात देख लिए हैं पटवारियों से, वहां जमीन की मिल्कियत के खाने में तुम्हारा नाम लिखा हुआ है, तो मैं देखता चला गया कि कहीं उसमें खाने में अल्लाह का भी नाम लिखा हुआ है या नहीं। तो सूरत तो ये है तुम्हारे यहाँ की अमलन, और यहाँ वो कह रहा है कि मिलना है माफी समावा तो वाले अर्ज जमीन है, माफी समावा तो अपना अभी गया नहीं, अर्ज में अपना पहुंचा हुआ हूँ, तो इस अर्ज के मिल्कियत के खाने में तो उसका नाम ही कहीं नहीं है, सारे तुम्हारा नाम है। ये तुम्हारे सामने झूठ का ऐलान करता है, तुम उस झूठ की तायीद करते हो, शर्म में तुम दोनों को आते। हर साहिब ज़र्बे कलीम यही कहता है, कहने के लिए आता है माफ़ तुल्ला अर्जुन मिल्ला है माफ़ समावात वल अर्द जमीन। बरादरान अजीज, जिस दिन इंसान की समझ में ये बात आ गई, आप देखिएगा कि ये जहन्नम आपकी किस तरह जन्नत अर्जी बनती है। जन्नत अर्जी की कुरान ने यही खसूसियत बताई थी ना कि वकुला बिन्हा रगबन है सके तुम्हारा, कि जहां तुम्हें भूख लगे वहां से पेट भर के खा लो, जहां जिस वक्त भूख लगे। जन्नत तभी खुदा की अबूदियत, उसे एक इलाह मानना, उसके सवा कोई निद, उसके बराबर कोई निद न खड़ा करना, ये है तौहीद। या अय्युहन्ना सोबदू रब्बकुम, नौ इंसानी रब की अबूदियत रखती है, उसके जाब्ते और कानून के मुताबिक निजाम कर कायम कर। तुम्हें पैदा किया तुम्हारे पहलों पर पैदा किया समान रबूदियत, इसमें ऐसी सूरतें न पैदा करो वो इस मकसद की तरफ खेलते हैं उसको, और तुम दूसरे मकसद की तरफ खेलते हो उसको, उस कशाकश का नाम जहन्नम हो जाएगा। ऐसा न करो, अला तजोनू बिल्लाहे अंदादम,
وَأَنْتُمْ تَعْلَمُونَ, تم جانتے ہو اس بات کو, کیا بڑی چیز ہے جو کہا گیا, بڑا انقلابی اعلان ہے برادران عزیز, پوری انسانیت کے لیے بڑا انقلابی اعلان, دلوں میں کچھ شکوہ پیدا ہو جائیں کہ صاحب یہ اس طرح سے اسٹیبلش ایک چیز انسانیت میں آ رہی ہے, یہ کیا بات کہہ دی گئی, ہم جانتے ہیں کہ ان لگے تمہاری مساد پرستیوں کا چور کیا چیز کہے گا, وَإِن كُنتُمْ فِي رَيْبٍ مِّمَّا نَزَّلْنَا عَلَىٰ عَبْدِنَا, اگر اس کے متعلق تمہارے دل میں شک پیدا ہو رہا ہے کہ یہ بات مالک زمین کی طرف سے نہیں کہی گئی, یہ دستاویز اس کی طرف سے نہیں ہے, یہ جو ڈاکومنٹ پیش کیا جا رہا ہے اس وقت یہ اس کی طرف سے نہیں ہے, اور بہت سیدھا سا علاج ہے, ہر کوٹ یہ کہے گی اس کے بعد ساتھی کے سورتی دوسرا ڈاکومنٹ جو ہے اس کے خلاف اپنی ملکیت کا لے آپ ختم ہو جائے گی, ثابت کر دو اس کے اوپر ملکیت, ایک ڈاکومنٹ تو یہ ہے جو ہم پیش کر رہے ہیں, لاؤ تری ایسے لے تو ہے نہیں کوٹ, مجھے کوئی گال نہیں آگی, اپنی تاریخ دے دینی ہے تمہیں, ود شہدا تم جاؤ کانفرنس سے کرو, کمیشن بٹھا لو دنیا بھر کے مسکے فلاسفر معیشت کے بڑے بڑے ماہرین, یہ علم الارضیات کے ماہرین, جتنے بھی تم چاہو ان سب کو اپنے لیے بطور گواہ لو, سب کو گواہ لو, لیکن سنیے من دون اللہ پروسیکیوشن کا وٹنس تو تمہاری صفائی میں نہیں آ سکتا کوئی بھی, خدا کو نہ بیچ میں لے آنا, اس لیے کہ مقدمہ ہار جاؤ گے, تو عزیزان ایمان ذاتی ملکیت کے جتنے دعوے ہیں ان کے ثبوت میں جتنے ڈاکومنٹ پیش کیے جاتے ہیں جتنے گواہ پیش کیے جاتے ہیں ان میں خدا شامل نہیں ہوتا, غیر خدا ہیں سارے جتنے جیتا تو اس طرح چلے جاتے, من دون اللہ کہا اسی خدا جب آ گیا اس میں, وہ تو مدعی ہے اس میں, لیکن اس کو تم نے اگر ڈیفینس میں بلا لیا تو مقدمہ اسی وقت ہار جاؤ گے, کتنا فیر ہے یہ جج, کیسا عدل ہو رہا ہے اس عدالت کے اندر, ٹھیک ہے لاؤ اگر تم ان تم تم صادقین, اگر تم اپنے اس دعوی ملکیت کے اندر سچے ہو بالکل ٹھیک ہے, لے آؤ کوئی اور دستاویز اس کے لیے, لے آؤ اور گواہ اس کے لیے, شاہد اس کے لیے, وہی پروناؤنس کر دیا, ہم تمہیں ابھی بتا دیتے ہیں تم جاؤ, تمہیں چھٹی دے دیتے, اے لن تفعلوا ولن تفعلوا, نہیں لا سکو گے, نہیں لا سکو, پھر اس کے بعد کیا ہوگا اگر تم نہ لائے تو, اور لا سکو گے نہیں تم اس کے لیے, اس کے بعد کیا ہوگا, آج وقت ہو گیا برادران, ہم عدالت سے تعریف مانگتے ہیں, اگلی بحث وہاں جاری رہے گی اس مقدمے کی, ہم سورہ بقرہ کی آیت 21 پہ تھے, 23 تک ہم صرف پہنچے ہیں, اس کے بعد ہم اسی سلسلہ کو آئندہ اتوار پہ اٹھا رکھتے ہیں, ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم.